السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد ذو الحج کا مہینہ ہمارے مبارک مہینوں میں سے ایک مہینہ ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے حج اور قربانی یہ دو بڑے عمل اس میں جمع فرمائے ہیں. پوری دنیا سے حجاج کرام اس مہینے میں حج بھی کرتے ہیں اور پھر منا میں آ کر قربانی کرتے ہیں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان ایام کی قسم اٹھائی ہے, والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر هل في ذلك قسم للذي حجر. اور کسی دن کی قسم اللہ نے ایسے نہیں اٹھائی, خاص کر اللہ کو عید کے دن کی قسم اٹھائے یا جمعہ کی قسم اٹھائے یا لیلۃ القدر کی قسم اٹھائے. انا انزلناه في ليلة القدر وما ادراك ما ليلة القدر, فرمائی خبر دی. لیکن والفجر, مجھے قسم ہے فجر کی, اس سے مراد 10 تاریخ کی صبح, جو 9 کا دن گزار کے حج کا دن ہوتا ہے, اور وہ گزار کے جب 10 کی صبح یعنی قربانی کی جو صبح ہے, اللہ نے والفجر اس کی قسم اٹھائی. پھر ولیال عشر, 1 سے 10 ذوالحج کی جو راتیں ہیں ان کی قسم اٹھائی. وہ شفع, یہ 10 کے دن کی قسم اٹھائی. والوتر, اور یہ اللہ تعالیٰ نے 9 تاریخ کی قسم اٹھائی. واللیل اذا یسر, اور یہ 9 اور 10 کی درمیانی رات کی اللہ تعالیٰ نے قسم اٹھائی. یہ کسی بھی ٹائم کی, دن کی, مہینے کی, سال کی, اس طرح اللہ تعالیٰ نے خوبصورت انداز میں قسم نہیں اٹھائی جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ان 10 دن راتیں, 9 کا دن, 10 کا دن, 10 کی رات, 10 کی صبح. اور اللہ کے نبی کا فرمان ہے کہ ان 10 دنوں میں اللہ تعالیٰ کو جتنی عبادت پسند ہے وہ اور کسی دن میں بھی پسند نہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں, ان 10 دنوں میں سب سے بڑی عبادت وہ حج ہے, جس کو اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے اور جس کے مقدر میں فرمائے. حج ان 10 دنوں کی سب سے بڑی عبادت ہے. عرفات کی 1 دن کی حاضری وہ 10 لاکھ دن کی حاضری یا 1 لاکھ دن کی عبادت کے برابر ہوتی ہے, اور عرفات کے دن کی حاضری میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہوتا ہے, میرے بندو آج اتنے گناہ لے کر آؤ جتنے بارش کے قطرے, جتنے درختوں کے پتے, جتنے ریت کے ذرے, جتنے گردش ایام میں جب سے ٹائم شروع ہے اس میں بننے والے دن اور رات, اور یہاں کے توبہ کرو میں سب معاف کروں گا. اور عرفات کے دن جتنا شیطان ذلیل ہوتا ہے اتنا کسی دن بھی ذلیل نہیں ہوتا. اور میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دن حج کا, عرفہ کا, زور اثر کٹھی پڑھ کے پھر سارا دن شام تک کوئی 5-6 گھنٹے مسلسل دعا مانگی, اور آپ نے فرمایا کہ اس وقت میرا اللہ میرے صحابہ پہ فخر فرما رہا ہے, اور قربان جاؤں خطاب کے بیٹے پر, فرمایا اور عمر بن خطاب پہ اس وقت میرا اللہ خاص طور پہ خوش ہو رہا ہے, اور خاص طور پہ عمر بن خطاب پہ اللہ تعالیٰ فخر فرما رہا ہے. تو ان 10 دنوں میں جسے اللہ حج میسر فرما دے تو اس سے بڑی عبادت کوئی نہیں. حج میسر نہیں ہے تو پھر ان 10 دنوں میں نومی کا روزہ رکھنا, ان 10 دنوں میں روزے رکھنا, اس میں نوافل کی کثرت, صدقے کی کثرت, پھر قربانی, یہ سارے اعمال ان 10 دنوں میں انتہائی محبوب ہیں. جنہیں اللہ سعادت دے دے حج کی, بار بار جائیں, تابعوا بین الحج والعمرہ, حج عمرہ آگے پیچھے کرو آگے پیچھے کرو. ایک بہت بڑا طبقہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ ایک دفعہ فرض ہے اس کے بعد کوئی ضروری نہیں. میں کب کہتا ہوں کہ ضروری ہے, ضروری نہیں ہے, لیکن ضروری کا مطلب ہے فرض, فرض نہیں ہے, لیکن اللہ اس کے رسول کو پسند ہے کہ اس کے گھر بار بار آیا جائے, بار بار حاضری دی جائے. اللہ کے نبی کو تو آخر عمر میں جا کے موقع ملا, اس کے بعد آپ دنیا سے تشریف لے گئے. اگر آپ باقی, اگر آپ اس کے بعد زندہ رہتے تو یقیناً
आप ज़रूर हज करते, चूँकि आपने जितने साल मक्का में गुजारे आपने हर साल हज की, नबूवत के ऐलान से पहले भी और नबूवत के ऐलान के बाद भी आपने मुसलसल हज की, और चार उम्रे आपने फरमाए ज़िंदगी में पर चार उम्र, एक उम्रा मदीना से ख़ास तौर पर तशरीफ़ लाए जिसको हम सुलह हुदैबिया कहते हैं, वो हो नहीं सका लेकिन आपने वहीं उम्रे का काम पूरा किया, सर मुड़ाए, एहराम खोले, फिर अगले साल आप उसकी कज़ा के लिए तशरीफ़ लाए, फिर एक उम्रा आपने फतह मक्का के बाद जर्राना से एहराम बांध के तशरीफ़ लाए और उम्रा किया, और एक उम्रा आपने अपने हज के साथ किया। सिद्दीकी दौर में पहला साल जंगों में गुजर गया, दूसरे साल सिद्दीक अकबर अपने पूरे साथियों के साथ हज पे तशरीफ़ लाए, फारूकी दौर में उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला 10 साल हुकूमत की, 10 साल हज किया, हर साल हज पे तशरीफ़ लाए, उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी खिलाफत के दौर में जब तक अमन रहा हर साल हज करते रहे, जब फसाद शुरू हुआ तो आप रुके उसमें शहीद हो गए। अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मौक़े नहीं मिला, जंगों में ज़िंदगी गुजर गई और उसी में आप अल्लाह पाक की बारगाह में पहुंच गए, तो लेकिन बाकी 3 साथियों की खिलाफत के दौर में आपने बकसरत हज और उम्रे किए। तो दीन के किसी अमल को यूँ कहकर हल्का नहीं बनाना चाहिए कि इसकी क्या ज़रूरत है, इतना पैसा खर्च करते हैं इसकी क्या ज़रूरत है, किसी गरीब को दे दिया जाए, ये इस तरह तकबल नहीं करना चाहिए कि अल्लाह के घर की हाज़िरी को इतना हल्का नहीं समझना चाहिए, मेरा अल्लाह बुलाए तो बार बार जाना चाहिए, और जिसको अल्लाह तौफीक दे उम्रे पे जाए हज पे जाए, हाँ गरीबों पर भी खर्च करे, अपने रिश्तेदारों पर खर्च करे, ज़रूरतमंदों पर खर्च करे, लेकिन अल्लाह के फजल से उम्मीद है जो इस तरह अल्लाह के घर जाने पर खर्च करते हैं तो अपने अल्लाह के घर के फजल से गरीबों पर भी खर्च करते हैं। इसको आपस में यूँ इसका मुकाबला नहीं करना चाहिए, चीज़ अल्लाह को पसंद नहीं है। शहनशाह के दुनिया के सबसे बड़े बादशाह के दरबार में हाज़िरी को हम इतना हल्का ना समझें, बहुत बड़ी सआदत है। हज़रत इमाम हसन की सुना देता हूँ। इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 20 हज पैदल किए, मदीना से पैदल तशरीफ़ लाते थे और हज फरमाते थे 20 हज। ये तो अहले बैत के जिगर गोशा रसूल हैं और जिगरे अहले बैत हैं, तो 20 हज फरमाए आपने, पैदल फरमाए, मदीना से तशरीफ़ लाए मक्का पैदल। ऐसे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने भी कई हज पैदल, मुझे उनका अदद याद नहीं, इमाम हसन का मुझे याद है 20 हज पैदल के, और अल्लाह के नेक बंदों ने बरस हा बरस अल्लाह की बारगाह में पैदल हाज़रियाँ दी हैं। तो इन 10 दिनों में इबादत का ज़ौक़ बढ़ना चाहिए, नवाफिल बढ़ाए जाएँ, ज़िक्र बढ़ाए जाए, तिलावत बढ़ाई जाए, हिम्मत हो तो रोज़े रखे जाएँ, ख़ास तौर पर 9 तारीख का रोज़ा, पिछले साल के सारे गुनाह माफ़ हो जाते हैं एक दिन का जो रोज़ा है। फिर इसका दूसरा जो बड़ा अमल है वो क़ुरबानी है, और ये क़ुरबानी आदम अलैहिस्सलाम से चली आ रही, वतलु अलैहिम नबा अबने आदम बिलहक इज़ क़र्रबा क़ुरबानन फ़तुक़ब्बिल मिन अहदिमा वलम युतक़ब्बल मिन अल-आख़र। इस क़ुरबानी की बुनियाद तो आदम अलैहिस्सलाम से पड़ी है, लेकिन हमें जो हुक्म मिला वो सुन्नत अबीकुम इब्राहिम, वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है क़ुरबानी। एक बहुत खूबसूरत किस्सा है और बहुत अजीब व गरीब किस्सा है कि अल्लाह पर सब कुछ लगा देना, एक शख्स को औलाद के लिए दुआ मांगते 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 कुछ 60 बरस गुजर गए, 65 बरस गुजर गए, रब्बे हबली मिन अस्सालिहीन, या अल्लाह मुझे नेक औलाद दे दे, नेक औलाद दे दे, नेक औलाद मेरी 84 साल की उम्र में, अल्लाह ने 84 साल की उम्र में बेटा दिया, बुढ़ापे की औलाद तो दिल पकड़ लेते, और अभी चंद दिन नहीं गुजरे थे कि अल्लाह ने कहा जाओ इसे छोड़ के आओ। ये कहाँ छोड़ के आऊँ, जिब्रील आएगा तुम्हें रास्ता बताएगा। तो जिब्रील इंसानी शक्ल में आए, वो बुर्राक की तरह नहीं है सफ़र हुआ कि एकदम में पहुंचा दिया, बल्कि जिब्रील इंसानी शक्ल में आए, ऊँटनी पर सवार होकर इब्राहिम अलैहिस्सलाम, दूसरी ऊँटनी पर बच्चा बच्ची, बच्चा और बेगम, और उनको फ़लस्तीन से चलाया, और चलाते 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 चलाते
जब मक्के के काले पहाड़ आ गए जहाँ कुछ भी नहीं है, न पानी न साया, कहीं यहाँ छोड़ दो, बैतुल्लाह टीला था उस वक्त, यहाँ छोड़ दो। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो आग में डलते हुए नहीं घबराए, ये बात सुनी तो घबरा कर कहने लगे यहाँ कैसे छोड़ दूँ, यहाँ तो कुछ भी नहीं है। तो जबरील ने कहा जी आपके अल्लाह की मंशा है कि इस बच्चे को यहीं छोड़ दिया जाए, तो उन्हें वहीं छोड़ा और वापस चल दिया। और हज़रत हाजरा हैरान परेशान हो गई, कहाँ छोड़ के जा रहे हो, क्यों छोड़ के जा रहे हो, जवाब ही नहीं दे रहे, 3 मील उनके साथ चलते नहीं, वो जवाब ही नहीं दे रहे। 3 मील के बाद उनको याद आया ये तो अल्लाह के नबी हैं। अल्लाह अमरक, इब्राहिम का ये अल्लाह का हुक्म है, कहाँ अल्लाह का हुक्म, इज़न लन युदय्यअन अल्लाह, जाओ फिर अल्लाह मुझे ज़ाय नहीं करेगा। इस तरह बुनियाद रखी, बच्चे को ऐसे जंगल में छोड़ा, जब वो बड़े हो गए तब हुक्म आया जाओ ज़बह करो। तो अब आपकी उम्र हो चुकी है कोई 92 साल या 94 साल, 90+ है 100%। फलस्तीन से चले मक्का जा रहे हैं, क्या करने जा रहे हैं, बच्चा ज़बह करने जा रहे हैं, कोई मुर्गी और बकरा ज़बह करने नहीं जा रहे हैं। फिर उनको तैयार करा के मीना की वादी में ला कर कहने बेटा अल्लाह का हुक्म है तुम्हें ज़बह कर दो। तो बेटे ने कहा या अबत फाल, तो आप कर दें जो करना है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कहने लगे तुझे खबर अभी है मैं क्या कह रहा हूँ, कहा जी मुझे पता है आप कह रहे हैं मुझे ज़बह होना है, तो आपके बदले में मुझे अल्लाह मिलेगा वो आपसे बेहतर है, और दुनिया के बदले में जन्नत मिलेगी वो दुनिया से बेहतर है। फिर मासूम बच्चे ने कहा अब्बा मेरे हाथ बांधना, तो मुझे उल्टा लिटाना। और फिर फरमाया कि मुझे हाँ अपना कुर्ता उतारा और कहा कि ये मेरी अम्मा को दे देना, मेरी निशानी रहेगा, और आप अपने कुर्ते में मुझे कफन दे के इधर दफन कर देना। तो उनके हाथ बांधे, पाँव बांधे, उल्टा लिटाया, अपना घुटना रखा उनकी कमर पर, उनके सर के बाल उठाया थोड़ा सा ऊपर करके, नीचे छुरी चलाने के लिए एक हाथ में बाल थे एक हाथ में छुरी थी, और यूँ आसमान को देखा कि अल्लाह तो मुझसे नाराज़ हो गया है कि इस्माइल की मोहब्बत ने मेरे दिल में जगह पकड़ ली है, नहीं मेरे मालिक मेरे दिल में तेरे सिवा कुछ नहीं है, अगर मेरा कोई इम्तिहान है तो पास कर दे, मैं मेरे दिल में तेरे सिवा कुछ नहीं, और अगर तुम मुझसे नाराज़ है तो अपनी नाराज़गी दूर कर दो, छुरी चला दो। तो मेरे मालिक ने इस्माइल को निकाल कर छतरे को डाल दिया, छतरा, और आँख खुली तो आँखों पर पट्टी थी, खोली तो आगे छतरा ज़बा था। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कुर्बानी के मौके पर 2 छतरे, बकरा नहीं, भेड़ नहीं, गाय नहीं, भैंस नहीं, 2 छतरे ज़बह फरमाते थे कुर्बानी के, एक अपनी तरफ से एक उम्मत की तरफ से। हज के मौके पर आपने 63 ऊंट ज़बह किए, 63 ऊंट, जो एक ऊंट में 7 आदमी होते हैं, एक ऊंट में 7 आदमी होते हैं। तो इतको 441 कुर्बानियां आपने की अपनी तरफ से, और मालदारों को पैगाम दिया कि कुर्बानी खूब करो। लेकिन हमारे मुल्क में एक अजब चीज चल गई है, बैल ले लिया, 20 लाख का बैल ले लिया, ये सिर्फ फख्र है, रिया है और बनावट है, दिखावा है। आप 20 लाख के बकरे ख़रीदें ताकि गरीबों को गोश्त पहुंचे, 20 लाख का एक बैल लेके आपने कौन सा समझदारी का, अकलमंदी का काम किया। तो मैं वो कराची मुझे ले गए मंडी में, तो 5-5 लाख के बकरे खड़े हुए, तो मैं तो हैरान परेशान हो गया, बकरे की कीमत 5 लाख। तो वो जो मालदार लोग हैं उनमें एक मुकाबला बन गया है और एक फख्र बन गया, जी मैं 20 लाख का ज़बह किया, मैं 10 लाख का ज़बह किया, हमने तो भाई 50 लाख का ज़बह कर दिया। मैं आप सब भाइयों की मेहनत करता हूँ, अल्लाह ने आपको रिस्क दिया है तो आप बेवकूफ़ ना बने, आप उसको सही खर्च करें। आप 20 लाख के जानवर ख़रीदें, 20 लाख के आप बकरे ले लें, 20 लाख के आप आम दर्जे की गाय ले लें, आप भेड़े ले लें, आप ऊँट ले लें,
बैल ले लें, 20 लाख के बैल ले लें, तो कितनी बड़ी कुर्बानी होगी और कितने गरीबों तक वो खाना जाएगा। 20 लाख का एक बैल लेकर आपने क्या कमाया, कौन सी नेकी कमाई आप? तो मैं, आप अगर कोई मेरी बात पहुंच जाती है किसी ऐसे मेरे भाई तक जो ऐसा शौकीन है, यकीनन उसने अल्लाह के लिए बहुत बड़ा कदम उठाया कि 20 लाख खर्च कर दिए, लेकिन थोड़ी सी नादानी से काम लिया है, बल्कि बहुत बड़ी नादानी से काम लिया है कि 20 लाख सिर्फ 4-5 मन 10 मन गोश्त पे लगा दिए, जबकि इसमें से 1000 मन गोश्त निकल सकता था अगर वो 20 लाख के बकरे ले लेते, 20 लाख की भेड़े ले लेते, छतरे ले लेते, दुम्बे ले लेते, 20 लाख की गाय आम खरीद लेते, वो बछड़े ले लेते, तो कितने गरीबों तक ये गोश्त चला जाता। तो ये मेरे मुल्क में या ख़ास तौर पर शहरों में, कराची में तो पागल हुए पड़े हैं लोग, जो कराची मंडी उन्होंने दिखाई तो मैं हैरान परेशान हो गया कि ये क्या हमाकत है, नादानी है। और फिर उन बैलों को वो पिस्ते खिला रहे, बादाम खिला रहे, मक्खन खिला रहे, दूध पिला रहे, वो बेचारा बैल भी थक थक मोटा हो, बेचारा थक के खड़ा होता, मैंने जल्दी फारिग करो, ज़बह करो, उसकी जान फंसी होती है। तो मैं मालदार भाइयों से अर्ज़ करता हूँ कि ऐसी नादानी के काम न करें, इस कुर्बानी को इस तरह करें कि गरीबों के लिए ये दिन अल्लाह ने रखा है तो इस तरह करें कि गरीबों को नफ़ा पहुँचे। ये इस नादानी से तौबा करें कि एक बैल 10 लाख का ले लिया, एक बकरा 5 लाख का ले लिया, उसमें कितना पैसा आपने एक थोड़े से बहुत थोड़ा नफ़ा कमाया, बहुत ज़्यादा खर्च किया, इसके साथ आप बहुत बड़ा नफा, क्योंकि कुर्बानी के जानवर जब ज़बह होते हैं तो जितने उसके जानवर के जिस्म पे बाल होते हैं उतनी नेकियां लिखी जाती हैं। 20 हज़ार का बकरा अच्छा मिल जाता है तो 1 लाख में 5 बकरे आ जाते हैं, और 5 लाख में 25 बकरे आ जाते हैं। एक बकरा 5 लाख का लिया, उसके जिस्म पे फ़र्ज़ करो 1 लाख बाल हैं और आपने 25 लिए तो 25 लाख आपकी नेकियां बढ़ गईं। तो ये बहुत नादान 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 तर्ज चल रहा है। मैं आप सबकी मिन्नत करता हूँ कि इस तरह पैसा ज़ाया ना फरमाए, अल्लाह की दी हुई अमानत है। एक बैल आपने 20 लाख के ले लिया, 20 लाख में तो 100 बकरे आ सकते, 100 बकरों के ज़रिए से कितने लोगों की खिदमत की जा सकती है। तो इस कुर्बानी को शौक़ से भी करें, और मुस्तहब ये है कि जिसके पैसे जो कुर्बानी कर रहा खुद ज़बह करें, या उसकी जगह खड़ा वो उस जगह ज़बह करने वाले के पास खड़ा हो। कुर्बानी के गोश्त में से कुर्बानी की कीमत ना दी जाए, कुर्बानी की उजरत ना दी जाए, उजरत उसके अलावा दी जाए, और उसकी खाल का सदका कर दिया जाए, जहाँ आप मुनासिब समझें वहाँ आप उसका सदका कर दें, ताकि वो भी अल्लाह के रास्ते में खर्च हो जाए, इस्तेमाल हो जाए। तो इन 10 दिनों की अल्लाह ताला ने बड़ी फजीलत रखी है, अल्लाह ताला हमें इनकी कदरदानी की तौफीक नसीब फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह।